अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आलू गोश्त बना रही हूँ। आलू गोश्त बनाने के लिए मैंने 1 केजी चिकन लिया है, 3 दरमियाने साइज़ के टमाटर ले लिए हैं, हरे धनिए की आधी गड्डी और 1 हरी मिर्च ले ली है, 1 पाव आलू लिए हैं। अगर आपको ज़्यादा आलू पसंद है तो आप ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। आलू की मिकदार आप अपनी मर्ज़ी से सेट कर लें। 1 टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट लिया है, 1 टीस्पून, हाफ कप ऑयल लिया है, 3 दरमियाने साइज़ के प्याज मैंने रफली चॉप कर लिए। इसके अलावा मैंने लाल मिर्च पाउडर लिया है 1 टीस्पून, अजवाइन मैंने ली है 1/4 टीस्पून, हल्दी मैंने ली है 1/4 टीस्पून, सूखा धनिया, सफ़ेद ज़ीरा और कसूरी मेथी, ये तीनों चीज़ें ली 1-1। चलें अब हम अपनी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप ऑयल में प्याज डालें और इसे मीडियम ब्राउन कर लें। जब आपका प्याज मीडियम ब्राउन हो जाए तो इसमें जिंजर गार्लिक ऐड करें। और टमाटर ऐड करके आप उसको थोड़ी देर पकाएं और उसमें एक कप पानी डाल के उसको ढक दें ताकि ये मसाला अच्छे से गल जाए। इतना मज़े का नहीं आएगा, कच्चा कच्चा टेस्ट आएगा, इसलिए हमने पहले प्याज को ब्राउन करके फिर ग्राइंड किया है। अब हम इसको अच्छी तरह भूनेंगे और इसके अंदर ड्राई जो मसाले हैं वो भी सारे ऐड कर देंगे। अब हम इसके अंदर सारे खुश्क मसाले ऐड करेंगे और इसको भूनते रहेंगे। इसको पानी का छींटा लगा के अच्छी तरह भूनते रहें। मसाला जितना अच्छा भुना होगा उतनी अच्छी रेसिपी बनेगी। अब हमने चिकन और आलू को मसाले में डाल दिया और अब हम इसको अच्छी तरह भूनेंगे। आपने चिकन को बहुत ही अच्छी तरह भूनना है ताकि इसकी जो चिकन की स्मेल होती है वो चली जाए। सालन पकाने की एक ही टिप, आप उसको बहुत ही अच्छी उसकी बुनाई करें, बार बार पानी का छींटा लगाएं और बार बार भूनें। ये नहीं कि एक दफ़ा भून लिया तो बस, नहीं, ऐसे सालन का टेस्ट कभी भी अच्छा नहीं आता। आप उसकी कम से कम 3-4 दफ़ा आप उसको पानी का छींटा लगाएं और उसको भूनें। बार बार वो ऑयल छोड़ेगा, फिर आप पानी का छींटा लगाएं, फिर भूनें। अब हमने उसमें 2.5 गिलास पानी डाल दिए। अब हम उसको चिकन गलने तक पकाएंगे। ये देखिए तकरीबन 15 मिनट हो गए हैं। अब हमारा चिकन गल गया, हमारी ग्रेवी बिल्कुल सही है जितनी हमें चाहिए। अब हमने इसमें हरा धनिया, सफ़ेद ज़ीरा और कसूरी मेथी डाल के इसको 2-3 मिनट के लिए इसको दम पे लगा देना है ताकि अच्छे से इसकी तरी ऊपर आ जाए। ये देखें जी हमारा मज़ेदार आलू गोश्त तैयार है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो के नीचे दाएं तरफ दिए गए रेड बटन को प्रेस करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके।